आज मोरे बहुत बरसात आई है, गड़बड़ी बरसात आई है। देखो आकर पत्ता भी देखो पूरे खेड़े में पहली बार गड़बड़ बरसात देखी हमने आज। गड़क बढ़िया है। ये देखो आज गड़बड़ पहली बार देख लो। और गड़बड़ बरसात आई है हमें बाहर ठंड कुछ बाजी लगी। कमेंट जरूर किया भाई और बहनों। और भी बरसात केड़ी कहीं आई है। ऐसे बोली भाई वहां नहीं आऊं जो वहां नहीं आऊं जो मुझे एक आधी वीडियो में ओ कहीं ओ टोक भरी इसको टोको ये हम तो आवड़ निकली छन। ए बाबू जा तो ओ जाली खनु आगु ले हाथ घाल गोर पानी भरी मैं तो डर में लियो जको पहले मैं के क्यों उठो पास आयो जब मैं जोड़ी मैं के हम ढेर जा पास आए वो तो बारी को निकली बारी में कहीं गड़ो कहीं को लागो ओथे सो की मत भरी अड़ ले जी सब में आया है मोटा मार गयो एक बड़ा खड़ा है तो बैठ है गल से टूट पड़ी है बड़ी अमी बढ़िया हां दे और मने पड़दे हूं काजे नजर हो जा गैस लगा तब पई। और देखो मार कुंडे रे हालत कहीं हुई है गड़ो बोलिए पूरे हैं झाड़ू लेन जेटोनी नंदो तो मोर तो सारे का जन उड़ान के